तो गाइस फाइनली बड़गिनिया पहुंचने के बाद हम अपना कर चुके हैं मनी एक्सचेंज और अपनी ये लगी है बाइक। पूरा मनी एक्सचेंज करने के बाद चलते हैं आगे की ओर मस्टांग और दिखाते हैं आगे के एडवेंचर वाला रास्ता, देखते हैं क्या होता है। ये है बड़गिनिया का कुछ व्यू कहा। तो गाइस हम अभी बड़गिनिया में मनी एक्सचेंज कराने के बाद अभी चल रहे हैं गौड़ बॉर्डर पे लेंगे भंसार, और भंसार लेने के बाद फिर लेंगे एक सिम, क्योंकि अभी 7-8 दिन का ट्रिप होने वाला है तो बिना सिम का तो काम चलेगा नहीं। तो चलते हैं पहले वहाँ सिम लेंगे और फिर उसके बाद हम आगे आपको बताते हैं क्या क्या है हमारे जो ट्रिप है लिस्ट में, वो आगे की ओर बताते हैं। भैया मैं भी बनते रहिए, फिलहाल ये गाड़ी के साथ एंजॉय करिए। और हमारे पीछे अभी कुछ दोस्त आ रहे हैं, हम अभी आपको आगे जाकर फिर बताएंगे क्या क्या एडवेंचर होने वाली है 7 दिन का राइड में, मस्टांग की राइड में। चलिए हम आपको दिखाते हैं आगे की सफ़र। फाइनली हम पहुंच गए, ये सामने रहा गौड़ बॉर्डर और इधर को जो है ये है बड़गिनिया बॉर्डर। और अभी अब फिलहाल में है ये 0 लाइन के बीच में, आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी चल रहे हैं हम। वहाँ तो आगे भंसार कटवाएंगे और भंसार कटवाने के बाद दिखाएंगे हमारे कितना प्राइस पड़ा और आगे की तरफ है जो दिखाते हैं। फिलहाल तो अभी जो हमारा दोस्त है वो रह गया इधर बड़गिनिया बॉर्डर पे पीछे, क्योंकि एक साथ 2 सवारी आने नहीं दे रहे बाइक पे बैठ के, तो इसलिए वो लोग पैदल आ रहे हैं। चलते हैं आगे की तरफ, दिखाते हैं फिलहाल गौड़ बॉर्डर के अंदर और चलते हैं। और चलिए ये अपनी रही गाड़ी बुलेट। तो गाइज ये फाइनली रही अपना भंसार, जो कि 5 दिन के 1000 रुपये लिए हैं 200 का हिसाब से। और हम हैं अभी गौड़ बॉर्डर और यहाँ पे कटी है हमारा भंसार। यहाँ से चलते हैं आगे मस्टांग की ओर। एक नई समस्या जो आ गई है अभी, ऑनलाइन अपना रजिस्टर करना पड़ता है। ऑनलाइन रजिस्टर करने के बाद ही है जो भंसार कटती है। फिलहाल वो रही अपनी गाड़ी और रेडी होके चलते हैं और मिलते हैं फिर आगे की तरफ चलते हैं। सब कुछ रेडी करने के बाद हम चलते हैं अभी एक लेंगे सिम एयरसेल का और उसके बाद मिलते हैं आगे की तरफ। चलिए फिलहाल स्टार्ट। तो गाइस पूरा कवर घूमने के बाद फाइनली 1.5 किलोमीटर चलने के बाद ये सैमसंग स्टोर के इसके अंदर मिला है हमको एयरसेल का सिम। अभी करवाते हैं कितने का आता है सिम, नहीं आता है वो हम सब आपको बताते हैं। फिलहाल बने रहिए और आगे की जो सफ़र होता है वो हम आपको दिखाते हैं। चलते हैं धीरे धीरे। फिलहाल तो ये है अपना ID डॉक्यूमेंट, देखते हैं यहाँ पे वेरीफाई हो रहा है। वेरीफाई होने के बाद बताते हैं आगे की क्या क्या प्रोसेस है। तो गाइस ये रही गौड़ का सबसे जो फेमस इलाका है, इसको शायद टाइम वाला इलाका बोला जाता है। इसके नाम तो फिलहाल अभी पता है नहीं, लेकिन ये गौड़ का है जो सबसे फेमस इलाका है। और हम यहाँ से निकल रहे हैं आगे की ट्रिप की तरफ और चलते हैं, देखते हैं आगे और जो एडवेंचर होगा वो सब हम आपको दिखाएंगे। तो फिलहाल बने रहिए और चलिए अपने बुलेट के साथ। ये जो जंगल देख रहे हैं ये है बरसा नेशनल पार्क के पूरा इलाका है। और इसमें जो एक चीज़ खासियत है, जो इसमें जितने भी जानवर है वो सब घूमने जाते हैं। अभी हम पहुँचे हैं पथलैया, जो महेंद्र राजमार्ग आता है और यहाँ से जो है थोड़ा पूरा 40 किलोमीटर दूर है। ये है कुछ पथलैया का सीन और ये जो है ये महेंद्र राजमार्ग है। और यहाँ से अभी चलते हैं हथौड़ा, जो कि अभी हथौड़ा का जो रात का सीन है वो हम आप लोग को दिखाएंगे। फिलहाल तो अभी मज़े लीजिए रास्ते का और दिखाते हैं आगे का जो हर एक मोमेंट होता है वो। चलते हैं महेंद्र राजमार्ग होते हुए हथौड़ा आगे की ओर है। फिलहाल तो अपनी बाइक दी है थोड़ा रेस्ट। तो गाइस हम पहुंच चुके हैं अभी हथौड़ा शहर में, एंट्री ले चुके हैं और यहाँ हथौड़ा शहर का जो व्यू है, नज़ारा है, वो हम आप लोग को दिखाते हैं। चलिए आते हैं हम आपको। देखिए यहाँ से ही आप लोग देख सकते हैं क्या खूबसूरत सा नज़ारा है। और ये अभी छोटी छोटी जो आपके मतलब हमारे फ़ोन में जो अभी दिख रही होगी, ये छोटी छोटी जो पहाड़ के नज़ारे, ये आगे चल के बहुत बड़ी और बहुत ही खूबसूरत सा नज़ारा होता है। आगे चलिए हम इससे भी अच्छे अच्छे जो माउंटेन है और जो इसकी सुंदरता है जो हथौड़ा का, वो सब आप सबको दिखाएंगे। तो बने रहिए और चलिए आगे का जो है व्यू वो दिखाते हैं। पूरा शिवर से मतलब कि 120 किलोमीटर चलाने के बाद हम पहुंच चुके अभी हथौड़ा। और हथौड़ा का जो नज़ारा है अभी जो हम थोड़ा थोड़ा अभी दिखाते हैं, यहाँ से जो नज़ारा है ये आप देख सकते हैं, ये हथौड़ा शहर का कुछ नज़ारा है। अभी हम रुके हुए हैं लोकप्रिय भोजनालय के पास और यहाँ पे कुछ खाना वाना खाकर और फिर आगे निकले गए काठमांडू की तरफ। अभी जो है फ़िलहाल टाइम हो चुका है 3 के आसपास बज रहे हैं और थोड़ा ही देर में खाने के बाद फिर निकलेंगे काठमांडू की तरफ और वहाँ के दिखाएंगे जो नज़ारा सब है रास्ते का एडवेंचर भरा, वो सब हम दिखाएंगे आपको। तो बने रहिए हमारे साथ और चलिए फिलहाल तो अपनी गाड़ी पार्क करते हैं और चलते हैं कुछ खाना वाना खाते हैं। तो हम अभी बैठे हैं खाना खाने के लिए और यहाँ से खाना खाने के बाद हम चलते हैं आगे काठमांडू के लिए। और यहाँ पे अभी दिखाते हैं जो यहाँ का स्पेशल खाना होता है, जो नेपाली खाना होता है, वो कैसा होता है और कितना टेस्टी होता है, हम आपको बताते हैं और दिखाते हैं। फिलहाल तो वेटिंग है अभी 2 बोतल के साथ और अभी गए हैं वो लाने के लिए, अभी वेट कर रहे हैं, देखते हैं कितना देर में आता है। तो गाइस ये रही यहाँ का वेज थाली ये आ चुकी है और हम खाना खाने के बाद मिलते हैं थोड़ा देर में। जब तक खा लेते हैं तो पता नहीं हमारा दोस्त एक था
भूसा के कारण भाग गया है। इतना तेजी से चल रहा था। दो दोस्त गायब है। हम अभी थोड़ा में खाना खाने के बाद हम निकल रहे हैं सीधा अभी काठमांडू, और अभी समय हो रहे हैं पूरा 5:30, और देखते हैं कितने बजे तक पहुंचते हैं, कितने रात होती है, वो सब मैं आपके साथ शेयर करूंगा। अभी फिलहाल चलते हैं काठमांडू और रात में वहीं स्टे करना है। फिलहाल तो चलते हैं और बने रहिए हमारे साथ। तो गाइस ये देखो क्या खूबसूरत सा नज़ारा है थोड़ा का, और इसका जो सीन है कुछ अलग ही जम्मू कश्मीर वाली फील दिखा रही है। और यहाँ पे देखते हैं और इसके नीचे से जो नदी, और इधर देख रहे हैं इधर पूरा एकदम सूरज, और सामने का नज़ारा आप खुद ही देख सकते हैं क्या खूबसूरत सा नज़ारा है। निकले हैं अभी भैंसों से काठमांडू के लिए, और इस रास्ते होते हुए हम सीधा निकलते हैं काठमांडू और चलते हैं ये ऊंची ऊंची वादियों पे देखते हुए। क्या खूबसूरत सा नज़ारा, ये आप मेरे सामने इस कैमरे में देख सकते हैं क्या खूबसूरत सा नज़ारा है भाई साहब। मतलब कि ना मैं खुद से बयान नहीं कर सकता क्या खूबसूरत नज़ारे हैं, क्या वादियाँ हैं ऊँचे ऊँचे। तो बने रहिए, और भी मैं आपके साथ जो एडवेंचर वाला नज़ारा है वो सब भी शेयर करते रहूँगा, और चलिए और चलते रहिए। भीमफेदी इलाका का जो नज़ारा है हम आपको खूबसूरती इसका दिखाते हैं, जो नज़ारा है यहाँ का खूबसूरती सा देख सकते हैं। इसका जो चारों तरफ है ना ऊंची ऊंची वादियों से घिरे हुए हैं ये भीमफेदी, और भीमफेदी का जो शहर है वो हम आपको दिखाते हैं, बस थोड़ा सा वेट कीजिए। ये देखिए ये है भीमफेदी इलाका, और हम है यहाँ पे काठमांडू वाले रास्ते में, और यहाँ पे है ये आप देख सकते हैं क्या खूबसूरत सा नज़ारा है भाई। एक चीज़ है नेपाल में मानना पड़ेगा पहाड़ी इलाका में कि मतलब एक ही पहाड़ पे कम से कम 10 से 12 बार चढ़ना पड़ता है। और ये आप ये थोड़ा ये रास्ता देख के कर सकते हो। हम आए वहाँ से और अभी चलना है ये पूरा ऊपर, और इसके पार भी मतलब ऐसे ऐसे चढ़ाई आते ही रहेंगे। फिलहाल तो चलते हैं आगे की तरफ, मज़ा आएगा, और बने रहिए हमारे साथ। गाइस हम निकले थे थोड़ा से 5:30 के करीब में, और अभी जो टाइम हो रहा है आप ये देख सकते हैं 19:38, और अभी हम हैं करीब काठमांडू से अभी 25 किलोमीटर मतलब पीछे ही। यहाँ का जो नज़ारा है आप सामने ही देख सकते हैं क्या खूबसूरत सा नज़ारा है रात में, और कुछ तो दिख नहीं रहा है फिलहाल ये अंधेरे में। क्या करे क्या ही नहीं करे, बस चल ही रहे हैं अपनी इस बाइक के साथ। अभी फ़िलहाल थोड़ा देर रेस्ट करने के लिए रोके हैं, और रेस्ट करने के बाद फिर निकलते हैं आगे की तरफ। बाकी का जो रात का जो सीन होगा ना काठमांडू का, वो हम आप लोगों को दिखाएंगे क्या खूबसूरत सा नज़ारा रहता है। फिर चलते हैं दिखाते हैं। तो गाइस अभी हो रही है 11:30, और हम हैं नेपाल के गौशाला चौक पे, और यहाँ का नज़ारा जो है इस प्रकार है, और हम अभी कर रहे हैं इस चौक के बीच पे एंजॉय, अभी खाने की तलाश, क्योंकि जिस होटल में रुके उस होटल में अभी कैंटीन नहीं है, और 11 बजे रात के आप ही देख ही सकते हैं कैसा स्थिति, मतलब पूरा चौक चौराहा सब मतलब टोटली चीज़ बंद हो चुका है। तो मिलते हैं आगे की ओर, अभी होटल की तलाश में होटल मिलते हैं तो आप लोग को दिखाते हैं और बताते हैं क्या क्या हमें मिलने वाली है। फिलहाल तो बने रहिए। पता नहीं कौन सा होटल है, बट अभी तक 12 बजे तक अभी खुला है रेस्टोरेंट। अभी ऑर्डर कर रहे हैं कुछ शाकाहारी खाने के लिए, अभी पता नहीं कुछ वेटर वगैरह आता भी है नहीं आता है तो दिखाते हैं यहाँ कैसा खाना है। का जो खाना था वो बेस्ट था, अभी का खाना कैसा है खाना खाने के बाद ही पता चलेगा, देखते हैं। फिलहाल तो अपनी गाड़ी बाहर की ओर पार्क कर रखे हैं, और ये अभी हमारे कुछ दोस्त, ये है काठमांडू का शुद्ध शाकाहारी खाना। अभी खाना खाने का टेस्ट करने के बाद बताते हैं कि कैसा है इसका टेस्ट। फिलहाल इसमें देख सकते हैं दही है, दाल है, नमक है, और ये क्या पता नहीं चटनी है। भुजिया का नाम पे क्या है जी, भुजिया तो है ही नहीं इसमें, भुजिया तो दिख ही नहीं रहा। ठीक है जो भी हो, पापड़ ऊपर हो भाई, नमक चीनी ला दोगे।